सबको पता चल जाएगा। बट व्हाट यू कैन डू
get an idea of the project, some log improvise karke. Tum dekho yahan par do resumes ke snapshots lagaye log hain. Yahan pe tumhare study rights hain. Unhone bhi intern season mein you know resume apna banaya tha and complete apply bhi kiya. Isme pehla wala dekho mosaic 23 ka project hai. Second wala Alexander 23 ka project hai. नीचे एक दूसरा रेज्यूमे है उसमें एक कोड का प्रोजेक्ट है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड एंड एक आईटीएफ से रिलेटेड प्रोजेक्ट है नाम उसमें नहीं लिखा कर पा रहे हो बट इट इज व्हाट इट इज थोड़ा सा इंप्रोवाइज करके था तो यू एक्चुअली गेट द प्रोजेक्ट्स ओवर है अगर तुमको प्रोजेक्ट चाहिए दिस इज द बेस्ट प्लेस यू कैन गेट अ गुड प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स तो बहुत सारे मिल जाएंगे यार बट ढंग का प्रोजेक्ट जो एक्चुअली रेलेवेंट होता है इट इज वेरी डिफरेंट तो अब सचिन ने तो तुम लोगों को सारे यूजेस बता दिए कि मतलब उद्यम में क्या फायदा होगा क्या प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे लेकिन अब उद्यम में इवेंट्स कौन कौन से होते हैं तो इसके लिए चलो हम एक रियल लाइफ एग्जांपल लेते हैं सबने सबको कंप्यूटर पता है ना कंप्यूटर लैपटॉप भाई चार साल अभी उसी में काम करना है चार साल के बाद कंपनी में पूरी जिंदगी भर वही करते रहोगे तो कंप्यूटर का बेसिक यूनिट पता है किसी को सबसे बेसिक लेवल से कैसे चालू होता है बेसिक फंडामेंटल बहुत छोटा गेट्स लॉजिक गेट्स तो लॉजिक गेट्स के बारे में तो आई गेस सबने सुना होगा फर्स्ट ईयर में तो अभी जेई दे गया है 12th में था फिजिक्स की बुक में लास्ट चैप्टर उसमें देखा ही होगा और सेकंड ईयर वाले अभी पिछले साल में पार्टिसिपेट किया होगा ना उद्यम में तो उसमें देखा होगा कोई नहीं भाई अभी कोर्स में देख लोगे पूरा कोर्स ही है भाई तुम्हारा तो अब डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल है तुम्हारे मतलब किसी भी कोर्स कोई भी तुम्हें कोर पे कोई भी प्रोजेक्ट या कुछ बनाना है तो उसका बिल्कुल बेसिक है तो उसके लिए हमारे पास एक फर्स्ट ईयर एक्सक्लूसिव इवेंट पंकेट पंकेट है जो तुम्हें पंकेट जो तुम्हें डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स पूरा बेसिक से बता देगी तो वी हैव द कोऑर्डिनेटर्स फॉर पंकेट इवेंट आर ललित सिंह एंड कुमार सोनू आई वुड लाइक टू चॉकलेट्स नहीं मिली भाई सेकंड ईयर को ठीक
What my situation was exactly 1 year ago, and
this period of time, okay? So me and my friends, we enjoyed a lot. We didn't care about projects and everybody started studying. We had no projects to put on our resumes. We had no skills whatsoever. And we didn't even know if we were into core or not core. Okay, so we were filing elections. So we were desperate and just for the sake of projects, okay, just for the sake of projects, we decided we will take part in digital. Okay, and trust me, that was the first productive thing that we did since joining this college, I'm not kidding. So, I'm not exaggerating, but you know, it made me understand ki, okay, this is what I want to do, this is where my interests are. So, to all the core enthusiasts out there, and especially to those who are still figuring out ki, what they want to do, we present you Digism, a digital electronics and PCB design based event. So, let's get started. Okay, so like Sanjit said, Funkit is a subset of Digism, okay? So you'll be learning everything from scratch, like you know, from gates to registers, everything you'll be learning from scratch. And the best part is, you don't have to have any prerequisites, okay? So our goal is, you know, learning concepts isn't a big deal. You can open YouTube, ESOP, Cambridge, if my last note, put a course in there, okay? Anybody can do that. But what is the point of joining, like taking a part in this event? So, tum jo bhi concepts seekh rahe ho, you have to be able to apply those concepts to real working models. Like, you know, abhi tak wo seven segment display ka clock hai na, so it was on, I don't know why it's off now. So, even that is a simple application of your digital electronics which you will be learning. So, we want to help you develop that kind of ability, you know, so you can apply your concepts everywhere. And, how many of you are familiar with Proteus? I can see most of the second years are. So basically Proteus is a software where you can simulate your circuits and everything. Like the Joby concepts, it's all theoretical. You just assume that, okay, this is how it is. But when you start simulating it, you will see all those concepts come to life, okay? Some interest but done, like, oh, this is what I learned, it's actually working. It's fun, okay, it's really fun. And we'll help you how to, you know, work with Proteus. And, okay, PCB. Can somebody tell me something about PCB? चॉकलेट नहीं मिलेगी मिल जाएगा can you please give an example of a PCB? भाई ये खिला दो यार नाम क्या है आयुष देखा एक बार दूसरा मेरे साथ सुन लीजिए ऑर्डर ऑर्डर कैरी ओके दैट्स ओके तो बेसिकली पीसीबी इज शॉर्ट फॉर प्रिंटेड सर्किट बोर्ड जब तुम्हारे लैब्स तो हुए होंगे ना इसी में लैब्स सो वी टेक अ ब्रेडबोर्ड वी टेक दोस बीजेटी ट्रांजिस्टर्स पुट ऑल द वायर्स टुगेदर आर्किटेक्ट काम नहीं करते हैं And so, yeah, but in real-world electronic systems, do you think there's a breadboard inside devices? No, right? So, there's a, basically a simple and elegant solution to that. It's picture the layout for a simple circuit, okay? This is a PCB layout. And once you give it to the manufacturer, you'll get a, you know, simple, cute, sophisticated design like this fit into a compact board. So, you can design a PCB for any circuit that you have using, you know, there are many local tools like Proteus, we put Proteus or EvilCAD and we'll help you with that as well. And PCB generate karna bhi badi baat nahi hai, like generate PCB button click karo wo ho jayega, but that's not what it is, right? You should understand what makes a PCB a well-designed PCB, okay? Like, PCB has to be as small as possible, uski routing kaise honi chahiye, wo sab you should have idea about and that will discuss with And apart from that, we'll also give you a taste of STA, static timing and analysis, so that you can get a head start for your intern, especially second years. You can take a course, and then suddenly for your intern preparation, the syllabus shows up and it's like,
Houston could deal with. So to conclude with, I'd say that this is a really good opportunity and the assignments and problem statements will be really exciting. Or to my fourth semester, my course ki hoga, Digital Circuits and Systems ka. If you take part of this, trust me, you don't even have to attend the classes. They provided the attendance to you, they not expect. So yeah, please do take part in this. And that's it. Feel free to contact us. Thank you. भाई सेकंड ईयर कोई कुछ जवाब नहीं दे रहा सारे फर्स्ट ईयर ले जाएंगे फॉर्मेलिटी सो हो गया क्या मैं आते हैं हो गया भाई ठीक हो गया हो गया अब चल चल हाँ तो अब हमने देखा डीजे से बहुत कंप्लीट हुए हमारे पास क्या था लॉजिक गेट्स थे उससे वायर्स के थ्रू हम मतलब मैनुअल लूप में जोड़ रहे थे ये तो छोटे सर्किट पर बात हो गई काम बन गया लेकिन मान लो जैसे हमारे कंप्यूटर पे सीपीयू है अब उसमें मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ सर्किट्स हैं अब उन्हें एक एक करने का बात से जोड़ोगे नहीं भाई जवान हो जाएगा यार तो उसके लिए क्या कोडिंग पसंद है ना सबको आई थिंक हर कोई करता है ना कोडिंग ना तो अगर मैं ये बोलूं कि तुम कोड करके हार्डवेयर बना सको तो कितना मस्त लगेगा तो इसके लिए एक हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज होती है वेरिलॉग उसके बेस हमारे पास सीमेंट है आईजेड एंड आई वुड लाइक टू कॉल दिव्या एंड सुरेशनी फॉर द द कोऑर्डिनेटर्स ऑफ इवेंट आईजेड टू इलैबोरेट ऑन दैट थैंक यू हेलो गाइस माय नेम इज दिव्या मलिंगा फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट फर्स्ट ईयर स्पेसिफिकली तुमने बताया तो कोडिंग का प्रोग्राम चालू कर दिया था मतलब कौन सी प्रोग्रामिंग है कौन सी सिस्टम है सोनी क्या करेंगे किसमें कोड करते हो मतलब तुम्हें जो सर्किट बनाना है ना वो खुद प्रोग्राम के एडजस्ट होकर
प्रोसेसर नहीं बोला जाता है। अब एक बार हमारे कोड टेस्ट हो गया, जैसे लाइक चल रही है, मेरा मतलब यही चाह रहा था कि बस लाइक चल जाए, और अगर ये एक्सटेंशन में कुछ दिख गया कि नहीं चल रहा है तो बस मैं माइंड यू चेक मैन्युफैक्चरर को दे दूंगा, मिल जाएगा। Good evening, everyone. Till now, we have seen the respective core events are all about, right? We have seen Funkit, we have seen Bridgesend, and international packages. So now, let me tell you guys, like, what are the opportunities for you guys to participate in these events? Like, what do you get for participating in these events? The first two events, iChip and Bridgesend, together they constitute the major inter-preparation material for those who want to pursue a career in the field of digital learning. And since this event, especially the iChip, like it constitutes both the software and hardware part of digital electronics. iChip constitutes both the software and hardware part of digital electronics. Like you can actually explore your interest in both core and non-core once you participate in these events. And also the major core companies like NVIDIA, Micron, Intel, Qualcomm, like all these companies actually look for these skills of circuiting, designing circuits and HDL codes, library ROM, so timing and testing analysis. That will be covering in all these events. Like they actually look for these skills by hiring their interns. And so I think this is a very good opportunity for you guys in both exploring your interests and making your resume. So that's it guys, all the best, and look forward for your participation. And this is us, the coordinators of iChip, Divya and Suharshini. Feel free to contact us for any time. ट्रांसमिशन में टीवी ब्रॉडकास्टिंग में
सेंड करना पड़ेगा और सिमिलरली उस मैसेज को रिसीव करना पड़ेगा, सही है? तो अगर जो हार्डवेयर कम्युनिकेशन मैसेज सेंड कर रहा है उसको ट्रांसमीटर कहेंगे और जो मैसेज रिसीव कर रहा है उसको रिसीवर कहेंगे। अच्छा, अगर इस वर्कशॉप में हम लोग क्या करेंगे, ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों को एक ही साथ बनाएंगे जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसीवर। अच्छा, तो अब हमें कम्युनिकेशन भी चाहिए और एनालॉग डिजाइन भी चाहिए। इसको हम लोग ट्रांसीवर से कैसे देखेंगे? एनालॉग डिजाइनिंग हम लोग सीखेंगे RFIC डिजाइनिंग से और कम्युनिकेशन हम लोग देखेंगे फिजिकल लेयर डिजाइनिंग से। वाह रे वाह, जितने भैया ने कितने हार्ड हार्ड टर्म यूज कर लिए ना, याद है किसी को कौन कौन से टर्म यूज किए थे? नहीं है किसी को यार? RFIC डिजाइन था और फिजिकल लेयर मॉडलिंग था, ये सब टर्म आपके लिए न्यू ही होंगे। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि हम तो कॉमनेट में आपको सारी चीजें स्क्रैच से पढ़ाएंगे, आपको जीरो नॉलेज होगी तब भी हम आपको इसमें एक्सपर्ट बनाएंगे और साथ में हम आपको फिजिकल एप्लीकेशन बताएंगे कि जो RFIC डिजाइन है, फिजिकल लैब मॉडलिंग है, इन सब का क्या यूज होता है और साथ में छोटी मोटी असाइनमेंट्स होंगी। क्विज पे हम भरोसा कर देंगे तो हम क्विज नहीं लेंगे और जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स है उसके थ्रू आपके जो प्रोजेक्ट होंगे वो बूस्ट होंगे। तो आप सारे एंथुसियाज्म के साथ हमारे इवेंट कॉमनेट में पार्टिसिपेट करिए एंड फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस। तो मैं विष्णु ओपी, ये मुस्कान ओपी, मिलते हैं कॉमनेट के इवेंट में। आई एम कदर। IoT refers to an integrated network of physical devices along with different sensors,
softwares and network connectivity, allowing them to communicate and establish exchange data. ठीक है, तो ऐसा हम जो थोड़ा बोरिंग थी इंग्लिश में हिंदी में बता दो क्या है आईओटी. क्या है तुम्हारे एवरीडे डिवाइसेस है, जैसे मैं कहूँ तुम्हें टेम्परेचर दे देना है, या फिर तुम चाहते हो कि किसी भी सेंसर का डेटा मुझे फोन पे मिल जाए, तो इसको कम्युनिकेशन को एस्टैब्लिश करने के लिए आईओटी होता है. ऐसा समझो टेम्परेचर सेंसर का डेटा मुझे फोन पे चाहिए, अब वो एक बड़ा सेंसर है, अब उससे तुम डेटा फोन पे कैसे भेजोगे, वायर के थ्रू भी भेज सकते हो, वायरलेस के थ्रू भी भेज सकते हो, या इंटरनेट वाईफाई के थ्रू भी भेज सकते हो. तो ये सारे कम्युनिकेशन चैनल्स को आईओटी कहते हैं. तो हम लोग देखते हैं कि हम इस इवेंट में क्या क्या सीखने वाले हैं. तो इसमें होगा टोरियस ब्लिंकिन और साथ में हमको आपको देंगे ऑडियो होगा बोर्ड एक्चुअल और हम लोग उसको आपको प्रोग्राम करना और इंटरफेस करना सब सिखाने वाले हैं. और इस इवेंट के एंड में दो प्रॉब्लम स्टेटमेंट होंगी, तो उसके लिए आपको हमें फिजिकल सॉल्यूशन प्रोवाइड करना होगा. मैं बाकी इवेंट्स की बुराई नहीं कर रहा है या ऐसा कुछ नहीं, लेकिन एक इकलौता इलेक्ट्रॉनिक्स का इवेंट है जिसमें तुम एक्चुअल हार्डवेयर पे काम करोगे, इकलौता. ठीक है, और एक और चीज ये है, कोई भी ऐसा मत सोचते कि तुम्हें आरटीओ या सेंसर खरीदने पड़ेंगे, वर्कशॉप के लिए और पीएस के लिए हम लोग तुम्हें खुद प्रोवाइड करेंगे. ठीक है, अब ये प्रोडियस होगा क्या है, सो ये सिमुलेशन सॉफ्टवेयर है, इसमें हम सर्किट बनाते हैं, हम इसमें टेस्ट करते हैं, ट्रायल करते हैं और उसके बाद हम हार्डवेयर पे जाते हैं, इम्प्लीमेंटेशन करते हैं. और हम इसमें सीखने वाले ब्लिंकिट, ब्लिंकिट एक मोबाइल एप्लीकेशन होता है, उससे हम रिमोटली अपने डिवाइसेस एक्सेस कर सकते हैं थ्रू आईओटी. अच्छा, ऐसा कोई है यहाँ पे जिसने सपना देखा हो कि मेरा खुद का एक वॉइस कंट्रोल घर हो, मतलब वॉइस ऑटोमेशन में चलता हो, कोई भी सपने को देख सकते हो? सपने देख रहे हो, अगर सपने देखा तो चॉकलेट वाली दे देता. चलो मैं कहता हूँ ये मेरा सपना था और मैंने इस इवेंट के थ्रू पूरा किया था, कैसा लगेगा? अगर मैं ये बात कह रहा हूँ ना तो इसका मतलब ये सच में हो सकती है. मैं ट्राई करूंगा इसे एक पीएस के तौर पर इनकॉर्पोरेट कर लूँ, लेकिन जो हम इस वर्कशॉप्स में सीखेंगे तुम एक्चुअली अपना घर वॉइस कंट्रोल कर पाओगे. इसके बाद अब कमिंग अप टू, अब ऑटोनोमस की बात उठी है तो हम देखते हैं, ऑटोनोमस की बात उठी है तो हम ये देखते हैं कि आजकल बहुत सारी कंपनीज है जो ऑटोनोमस फीचर्स पे काम कर रही है. अब सारे इलेक्ट्रॉनिक्स हो, लेकिन ये है कि तुम नॉन कोर को टारगेट कर ही रहे होगे. लेकिन एक बार तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, बहुत सारी कंपनीज है जैसे यह दिख रही है, ये सारी कंपनीज है जो आईओटी डोमेन्स में या कोर डोमेन्स में उठाती है. तो इस टाइप के इवेंट्स का अगर तुम्हें एक्सपीरियंस होगा ना तो तुम्हें एक ही हाईली नंबर भी मिल सकते हैं. सो थैंक यू, दैट्स इट फ्रॉम आवर साइड. वी होप टू सी यू ऑल इन ग्रेट नंबर एंड फॉर एनी क्वेरी प्लीज फील फ्री टू कॉन्टैक्ट अस एनी टाइम. Right, lightning installed, थोड़ी आता है.
कहां ले चलो नॉर्मल साइड से मतलब एक तो वायरलेट हो गया वैसे यूट्यूब हो गया या कोई और साइड है हमारे पास तो उसके लिए क्या कभी सोचा साइड कैसे बनती है भाई हो गया भाई वो स्कोर चेक कर रहे हैं यार पता क्या है 3 विकेट दे रहे हैं अब क्या होगा हां तो अगर तुम खुद की साइड बना सको तो कैसा लगेगा बढ़िया लगेगा क्या मजा आ गया
जाके बैठ गए शांत रहो भाई शांत रहो सेकेंड ईयर हाँ सेकेंड ईयर बताओ यार कर रहे हैं मास्टर कार्ड हो गई इंडेक्स हो गई ये सारी कंपनीज
So here are the names of the coordinators of the Cassandra. We will be there to help you in case you seek our help. So hope and eager participation from your side. Thank you. Integration भी किसने करना है? हाँ, केवल
जी सर पता है बताओ वो कैसे बताओ अरे यार बताओ यार तो बोर्ड में इंटीग्रेशन सॉल्व करना बोर्ड में इंटीग्रेशन सॉल्व करना बिल्कुल बेसिकली एमआईटी ने ये बोला है काफी ज्यादा एमआईटी इंटीग्रेशन भी तुमको यूट्यूब पर जाकर वीडियोस दे सकते हो क्या होता है बेसिकली तुमको ऐसे बोर्ड पर कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन प्रॉब्लम्स दी जाएगी दैट इज जस्ट ऑनली सीमेंट एंड अब आपको सॉल्व करना होगा ट्यूबर सॉल्व इन बस इज तो अभी ये इंटीग्रेशन भी हम लोग ऑर्गेनाइज करवाएंगे तो अराउंड जनवरी होगा कौन कौन लोग स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं यहाँ पहले
पांच ही स्पोर्ट्स करते स्विमिंग करता हूँ Thank you.
एक तो अपने बीच करती है ऑब्वियसली, और हमें मशाल में एक्सक्यूज मी तुम्हें स्पोर्ट्स का टिकट भी मिलेगा पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट प्लस तुम्हें गुडीज भी दी जाएगी, रिफ्रेशमेंट भी दी जाएगी प्रोवाइडेड। और एक इम्पॉर्टेंट चीज है भाई, क्यों करते हैं पार्टिसिपेट कॉलेज में, क्या हम मेन चीज के लिए आते हैं बताओ लड़कों के लिए स्पेशली, ठीक है क्या एक चीज बनानी होती है भाई बताओ बताओ यार बताओ भाई बड़ा बोल दो क्या बनानी होती है। हाँ देखो बंदी तो केवल मेंटल तुम पढ़ के तो नहीं अचीव कर सकते भाई, बंदी सर एक बार क्या बोलते हैं
निकल के बाहर नहीं आ जाता तब तक इंसान की सचल इंसान के बाहर बिल्कुल नहीं। और इसी के लिए हम मोनोलॉग की इवेंट इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं जिसका नाम है मोनोमिमी, जिसके अंदर आप मोनोलॉग की इवेंट्स भी बेच सकते हो और इसके अलावा मिमिक्री भी कर सकते हो। अब मिमिक्री का एक एग्जाम्पल दिया दिखाएंगे। और जो मेजर टेस्ट
आपकी G14 में होगा प्लस तुम्हारा जो भी मतलब तुम जीतोगे पार्टिसिपेट करोगे मिसाल तुमने तुम सबके प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन वो होगा तुम्हारा एंट्रेंस फर्स्ट पे ऑलराइट। तो मिसाल उत्तम के इवेंट्स मिड दिसंबर से लेके ईएस प्लस तक चलते रहेंगे और दैट्स द कैलेंडर। अब एक छोटी सी अनाउंसमेंट है हमारे एचओडी सर के एक है, कुछ जब पढ़े हुए कुछ जब नहीं है क्या बात है।